दुकान पे पता किया मगर एक कारखाने ये वाली है देखा। हेलो गाइस, वेलकम बाई माय यूट्यूब चैनल। अरे थोड़ा फ़ोन आ गया, 1 मिनट रुक जाओ। फ़ोन यार चलो फ़ोन करिए। तो गाइस आज हम एक्सट्रीम 125 आर लेने आए इस भाई की। दिखाना मेरा मुँह, क्या बात है, खुश लग रहा है। तो गाइस आज लेने आए हैं आज हम 125 एक्सट्रीम, जो नया लुक आया है। 2 लुक आए हैं उसमें, ब्लू और ब्लैक। तो हम आज ब्लैक लेने आए हैं। तेरे ना मेरे पे तो लाइसेंस मांगेगा ना वो, बनवा देंगे, यही मांगेगा। निकाल ले, निकाल दे। डर मत, मैं डर रहा हूँ। बता दे। मुझे लग रहा है जाना तो पड़ेगा। तो गाइस एक कलर ये वाला है अपना एक्सट्रीम का। तो गाइस एक कलर ब्लैक है। तो आपको बताना कलर कौन सा अच्छा लगा है। हम तो ये ब्लैक लेंगे, तो आज की डिमांड हो गए थे, ब्लैक बहुत चल रहा है। गाइस आज हमने अपनी एमटी की सर्विस करवाने आया था यार। बिल बहुत लग गया, कम से कम 1500 का बिल चाल दिया उन्होंने सालों में। क्या बात है यार, एमटी लेनी तो बड़ी औखी है। अरे तो सर्विस करवानी भी बहुत जबरदस्त काम है। दुकान पे पता किया मगर एक कारखाने सारे पुरानी हो। ओ भाई का रहने दे यार। तो गाइस हमने ले लिया अपने, ये हमारा पिंटू है, इसने बाइक निकाली हुई है। ये देखो एक्सट्रीम। ओ भाई लुक देखो यार, ओसम यार, ओसम भाई। तो गाइस आज तो पार्टी होती है इसके नाम पे। चल आया।
तो गाइस ये रही हमारी एमटी। तू जाना है यहाँ से। पुलिस भी होगी। वो देख निकाल निकाल निकाल। वो कहाँ रोक रहा है, निकाल ले। ये छपड़ी बीच में आ जा रहा है। इंडिकेटर बंद कर। मेरे को शीशे काफी अच्छे लग रहे हैं इसके। निकालना मत भाई। पिंटो बराबर में ले आए। भाई मेरी मम्मी को भी दर्शन करा देना, ठीक है बेटो। ये वाली है देख। ऐसे 1,20,000